हेलो दोस्तों, अब मैं आपको बताने वाला हूँ डेली कुछ नया-नया। तो आज है हमारा डे फर्स्ट। तो आज मैं आपको बताऊँगा कि कभी आपने कोई साउंड इफ़ेक्ट सुना हो एंड बाद में उसका आप नाम भूल गए हो कि यार उसका क्या नाम था? तो क्यों टेंशन ले रहे हो यार, मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद आपको माईइंस्टेंट.कॉम सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको पहली वेबसाइट मिलेगी, उस पे क्लिक करो एंड यहाँ पे आपको सारे के सारे पॉपुलर साउंड इफेक्ट सभी देखने को मिल जाएँगे। तो भाई साउंड सुनो, जो आपको साउंड मिल जाए उसको डाउनलोड कर लो। तो भाई जल्दी-जल्दी अब फॉलो कर लो यार, ऐसी नई-नई चीज़ें बताने वाला हूँ डेली।